گنج بخشے فیض عالم، مظہر نور خدا، ناقصارا پیر کامل، کاملا راہ نما۔ रुखसाना तोड़ दियो बाजी, हले सवेर उंच बड़ी देर पई है, उठ जा। अजान की आवाज सुन के ते हनेरा भी सिर उते पैर रख के नसण की कोशिश करता है, पर तू अजे भी सुती है। चल छेती नाल उठ जा, फटाफट हाथ मुंह धो ते नाश्ता कर, ते कॉलेज तेरे नु देर हो रही है, उठ जा। बाजी बाजी, आज मेरा कॉलेज जान नु जी नहीं करदा। नहीं रुखसाना, साड़ा बाप एक स्कूल मास्टर है, ते तालीम दी रोशनी तकसीम करने वाली बाप दी बेटी नू तालीम नाल इश्क होना चाहिए था। बस बाजी, हुण ताड़ी नसीहतां दी किताब खुल गई है, अज वाकई मैनू कॉलेजों देर हो जाएगी। ओ बाबन के छेवे वो दरअसल ऐ मैं दसनी है बाजी, वो दरअसल राधा घर भी नहीं आया। लग जाए बाबर जी आवारगी मास्टर अल्लाह बख्श नु थाने कचहरी दा मुंह जरूर वखाएगी। नहीं अब्बा जी नहीं, बाबर ना समय जरूर है, पर होरा वर्गा बिल्कुल नहीं, वक्त ना ठीक हो जाएगा। छोटे भरा दी बुराई उते पर्दा पाड़ा छड़ दे आप दा, एक पुत्र बिगड़ जाए ते बंदे दी नस्ल बिगड़ जाती है। तुसी दिल हौला ना करो अब्बा जी, छोटे पुत्र दी बुराई में पुलके बड़े पुत्र दी नेकी वल ध्यान मारो। भाईजान सुल्तान परदेस विच सिर्फ साडे वास्ते मजदूरी कर रहे है। अब्बा जी आ गए हैं बदबख्ता, ए दस राती किथे सैं? अब्बा जी और राती काजी और अकार मिला दी महफिल सी, सारी रात ओथे गुजारी है। ए जी चंगी गल है, चला जा नाश्ता कर। तू बैठ, मैं चाह लेके आनी हां। मैं यार रुखसाना लाला तेरे इंतजार कर रहा है, वो कहना उन्हें फटाफट भेज दियो। हाँ जा पुत्र जा, देर हो रही है। शाबाश, खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। जान जी की बदतमीजी है? ए बदतमीजी नहीं, तू सानू पसंद आ गई है। शट अप नॉनसेंस, तानू शर्म आनी चाहिए। जिसने की शर्म उसके फूटे कर्म, ए मुहावरा ते तुसी पहले भी सुनिया होना है। बाप फड़ के छड़ देना मर्द शान दे खिलाफ है जाने। ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਂ ਬਾਪ
ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਲੀਮ ਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਰੁਪਏ ਖਰਚ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਉਹ ਬਦਨਸੀਬ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਬਣ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲੱਖਾਂ ਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਰੁਪਇਆ ਆਪਣੀ ਆਵਾਰਾਗਰਦੀ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇਰੀ ਇਹ ਨਸੀਹਤ ਸਾਡੇ ਖਿਆਲਾਤ ਨਹੀਂ ਬਦਲ ਸਕਦੀ ਪਰ ਤੇਰੀ ਇਸ ਚੁਰਤ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਆਂਗੇ ਕੀ ਸੋਚ ਰਹੀ ਰੁਖਸਾਨਾ ਮੈਂ ਸੋਚਨੀ ਆ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਖਾਤਰ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਲੜਦਾ ਰਵੇਂਗਾ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਤੇ ਆਖਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਤੇਰੀ ਖਾਤਰ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨਾਲ ਲੜਨ ਦਾ ਹੌਸਲਾ ਰੱਖਣਾ ਵਾ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਮਿਲਣਾ ਇੱਕ ਖਾਬ ਹੈ ਜ਼ੈਨ ਤੇ ਮੈਂ ਖਾਬ ਦੀ ਰਾਵਾਂ ਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਭੁੱਲੀ ਨਹੀਂ ਪੈ ਸਕਦੀ ਮੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਇੱਕ ਹਕੀਕਤ ਰੁਖਸਾਨਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਹੱਥ ਫੜ ਕੇ ਪੂੰਚ ਨੀਚ ਦੇ ਸਾਰੇ ਫਾਸਲੇ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗਾ ਸਿੱਧ ਨਾ ਕਰ ਜ਼ੈਨ ਤੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਰਸਤੇ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਕਾਰ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਨੇ ਹਾਲੇ ਤੂੰ ਗੁਰਬਤ ਦੇ ਅਜ਼ਾਬ ਤੋਂ ਵਾਕਫ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਅਮੀਰੀ ਤੇ ਗਰੀਬੀ ਦੇ ਇਸ ਫਰਕ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਈ ਮਿਟਾ ਦੇਵਾਂਗਾ ਮੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਇਤਬਾਰ ਕੇ ਰੁਖਸਾਨਾ ਓ ਮਾਈ ਗੋਡ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦਾ ਪੀਰੀਅਡ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ 'ਚ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਬਾਕੀ ਹੈ ਓਕੇ ਓਕੇ ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਓਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗਰੀਬੀ ਨੂੰ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਅਹਿਸਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਆਪਦਾ ਦੇ ਡੋਲੇ ਨਾਲ ਜਹੇਜ਼ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੇਰੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦੀ ਲੰਮੀ ਕਤਾਰ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਏਗੀ ਅਸੀਂ ਆਪ ਧੀਆਂ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਚੰਗੀ ਕੁੜੀ ਦੀ ਲੋੜ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਗਈ ਵਿਆਹ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤੀ ਦੇਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਆਪਦਾ ਦਾ ਵੱਡਾ ਭਰਾ ਆਪ ਸਾਜਾ ਹੈ ਬਸ ਉਸੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਵਿਆਹ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਪੱਕੀ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਮਾਸਟਰ ਅਲਬਖਸ਼ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਮਾਸਟਰ ਅਲਬਖਸ਼ ਬਾਰਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮਾਸਟਰ ਅਲਬਖਸ਼ ਸਾਹਿਬ ਧੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਤੇ ਰਚਾਣ ਲੱਗਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਰਾਇਆ ਦੇਣ ਲੱਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਮੌਤ ਕਿਉਂ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮੁਨਸ਼ੀ ਜੀ ਹੌਲੀ ਬੋਲੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੇਰੇ ਵਿਹੜੇ 'ਚ ਮੇਰੇ ਕੁੜਮ ਬੈਠੇ ਨੇ ਅੱਛਾ ਕੱਚਾ ਕੁੜਮ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਬਦਨਸੀਬਾਂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀ ਦੇਖ ਲਿਆ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਤੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੇਰੇ ਘਰ 'ਚ ਇੱਜ਼ਤ ਸ਼ਰਾਫਤ ਤੇ ਹਯਾ ਦੀ ਦੌਲਤ ਜ਼ਰੂਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਵਾਹ ਬਸ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕਹਾਵਤਾਂ ਨਾ ਸੁਣਾ ਸਿੱਧੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਤਿੰਨਾਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਕਿਰਾਇਆ ਫੜਾ ਦੇ ਮੈਂ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਚੱਲ ਲਿਆ ਮੇਰੇ ਬੱਜੇ ਹੱਥਾਂ ਵੱਲ ਵੇਖੋ ਮੁਨਸ਼ੀ ਜੀ ਮੈਂ ਵਾਅਦਾ ਕਰਨਾ ਸੁਲਤਾਨ ਦੇ ਘਰ ਆਂਦੀ ਮੈਂ ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਾਈ ਪਾਈ ਅਦਾ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਮਾਸਟਰ ਅਗਰ ਇਸ ਪਹਿਲੇ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਤਿੰਨਾਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਕਿਰਾਇਆ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਸੁੱਟ ਦਿਆਂਗਾ ਸਮਝ ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ ਐਤਕੀ ਵਾਅਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਪੂਰਾ ਹੋਏਗਾ ਚਲੋ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਜਾ ਜਾ ਕੌਣ ਸੀ ਭਰਾ ਲਾ ਬਖਸ਼ਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੋ ਨਾ ਮਿਠਾਈ ਤੇ ਖਾਓ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਭਰਾ ਲਾ ਬਖਸ਼ਾ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਸੁਲਤਾਨ ਜਦੋਂ ਘਰ ਆ ਜਾਏ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਤਲਾਹ ਜ਼ਰੂਰ ਭੇਜ ਦੇਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਭੈਣ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਤਲਾਹ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਅੱਛਾ ਰੱਬ ਰਾਖਾ ਰੱਬ ਰਾਖਾ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ ਹਲੇ ਵੀ ਵੇਲਾ ਹੈ ਬਾਜੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਬਾਜੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਨਹੀਂ ਰੁਖਸਾਨਾ ਇਸ ਤਾਰ ਕਰ ਦਿਆ ਤੀਆਂ ਪੈਣਾ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਖਵਾਹਿਸ਼ ਦੀ ਕਬਰ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਪੜਾ ਕੇ ਜੀਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਾ ਲਾਸ਼ ਬਣ ਕੇ ਜੀਣਾ ਵੀ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਮਾਪਿਆਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਭਰਮ ਰੱਖਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਰੁਖਸਾਨਾ ਪਰ ਬਾਜੀ
उस विचारे लाड़ी का की बनेगा? चार दिन शादा दी अकबाल के सेकेगा, आखिर उन्हें भी सबर आ जाएगा। नहीं बाजी, लाड़ा तेन बहुत प्यार करता है, पर मैं अपना प्यार प्यो ते प्रावन दी इज्जत तो कुर्बान कर दा हौसला रखनी हाँ। लाड़ा मिले तो उन्हें आख दी हाथा भर गई है। हाय ले भी बोती, मैं तो थक गई, तो हूं तू भी सो जा। हाय मैं अंदर जाके आपदा दी यादा नाल गल्ला करना वा। पर एक गली जदों वो मालकन बन के इस कारी च आ गई ना मोती, ते फिर मैं तेरी इन्नी सेवा नहीं कर सकांगा। ओ एक गल होर याद आई, मैं तेनू एक चीज विखानी है, सोवी ना। हां देख यार, झूठ ना बोली, सच्चो सच्ची दसी मेरी आपदा सुहाग रात नू है जोड़ा पाके कैसी लगेगी? खुश कीता मोती यार, सुहाग रात नू अपने हिस्से दी सारी दूध जलेबियां तेनू खुआ दांगा। पर यार मोती दुआ करी के अल्लाह करे कि उस सुहाग रात चिट्टी आवे। शाबाश मुंशी शाबाश, तेन वेख के मैनू इंज लगा मुंशी जिवें गरीब तू वड्डा गरीब दा कोई दुश्मन नहीं होंदा। पर तू पहले मैनू ए दस, मास्टर अल्लाह बख्श कोलो कराया लेके आया है कि नहीं? ओ सेठ साहब, मास्टर अल्लाह बख्श एडा कटिया ते कमीना आदमी है, वो किराया देंदा ते ना ही नहीं लेना, पता नहीं उन्हूं। मास्टर साहब आ ही गए ने। आओ आओ मास्टर जी आओ। सेठ साहब मैं तुहाडे कोल चंद दिन दी मोहलत लैण लई हाजिर होया वा। आ मास्टर अल्लाह बख्श साहब, हुण तैनू मोहलत नहीं मिलनी, अगर तू किराया नहीं ना दे सकता तो फिर जल्दी ना मकान खाली कर दे बस। मुंशी जी सेठ साहब ऐ वेखो, मैं तुहाडे अगे हाथ जोड़ना, मेरे ते तरस खाओ, मेरे नाल जवान धीआं दा साथ है, मैं वादा करना सुल्तान दी तनख्वाह पहुंच दी आई मैं किराया अदा कर देंगा। ओए मास्टर जी, तू जवान तिया दी गल कीती है ते ठीक है, तू इंज कर कि तू किराएदार तू साडा रिश्तेदार बन जा। तुसी आपदा नू अगर साडी मालकन बना दियो ते ताडी हर मुश्किल आसान हो जाएगी। मास्टर तू मेरे मुलाजम ते हाथ चुक के चंगा नहीं कीता। सेठ तू शायद नहीं जानता, गरीब दी खैरत ते सुत्ते हुए शेर नू ठोकर मार के जगान वाले हमेशा खता खान देने। मास्टर तू मैनू जानता नहीं, मैं चाहवा ना कि तू शहर दिया सड़का ते दिया दे नाल नाल तक्के खांदा फिरे। मालिक मकान तो दुनिया दा मालिक बनन दी कोशिश ना कर, मैं तेरा मकान खाली कर दियांगा। याद रखी, मास्टर अल्लाह बख्श दी इज्जत दा सौदा दुनिया दा कोई सरमाएदार नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। अब्बा जी की आखिया सेठ साहब ने? ओ मेरी इज्जत नू दौलत दे चबूतरे ते नीलाम करना चाहता सी, पर मैं ते मेरा जमीर वकाऊ माल नहीं, मैं तुहानू हथी जहर ते दे सकना, पर कोई शख्स तुहानू रेशम दा कफन पुआ के अपनी हवस की कबरी दफन करना चाहे ये कजी नहीं हो सकता। अब्बा जी इस महीने भी भाईजी ने तनख्वाह नहीं भेजी, हुन की होवेगा? तू फिक्र ना करो साना, रब सब कुछ ठीक कर देगा। अब दा जे आज मैनू किधरे रब मिल गया
ते मैं उन्हें पूछांगा गरीब मां प्यो नु तिया देके उन्हें दे सबर दा इम्तिहान क्यों लेना है। तकदीरां बनाण ते टाण वाले आ सानू तमाशा ना बना असी तेरे हाथ च कठपुतली आई सही पर जे सानू इज्जत नाल जीऊ नहीं देना तो फिर अपनी उंगलियां चो साढ़े सवा दे तागे तोड़ दे पाइया तोड़ दे पाइया तोड़ दे। हौसला करो अबा जी मैं अपने वीर सुल्तान को खत लिखागी पर यकीन है साढ़ा दुख सुन के होड़ आएगा। वेरी गुड सुल्तान वेरी गुड। तू इस स्मगलर नु नाके तो गिरफ्तार करके साबित कर देता है कि तू बहादुर भी है ते फर्शनास भी। जब तक तेरे जब बहादुर ते फर्शनास साडियां सरहदां दे मुहाफिज ने दुश्मन साडे वल मैली अखना नहीं देख सकता। मैं हुकामे बाला को तेरी तरक्की दी सिफारिश करांगा। दैट्स ऑल। बड़ी मेहरबानी सर। सुल्तान ए अपना खत लेंदा जा। सुल्तान ए केदा खत है? ए मेरी भैन दा खत है सर। जैन तू ओ हेलो जनाब एक अर्ज करना चाहता सी। आज स्ट्राइक दी वजह नाल कॉलेज दी छुट्टी है, क्यों ना किधर चल के कुछ आउटिंग ते एंजॉयमेंट करी। पता नहीं बिना वजह दी हड़ताल दिन ब दिन तालीम दा मेयार पस्से वल ले जा रही है। की बनेगा इस मुल्क दे स्टूडेंट्स दा? मैनू तकरीर नहीं चाहिदी, आज कॉलेज दी नहीं मोहब्बत दी क्लास लगेगी। ठीक जी नहीं ए नहीं हो सकता। अच्छा जे नहीं हो सकता ते फिर ऐते हो सकते ना। वन टू थ्री हो जा मुंडे या फ्री वन टू थ्री हो जा मुंडे दूर दूर में नहीं दीवाने आ तो रही दा दूर
ਸਭ ਸੱਚੀ ਹੋਵੇ ਨਹੀਂ ਡਰੀ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛੀਦਾ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਵੀ ਆਪਣੇ ਬੇਗਾਨੇ ਤੋਂ ਲਾਲ ਸੱਚੀ ਹੋਵੇ ਬੇਟਾ ਜਲਦੀ ਆ ਜੀ। ਆ ਲੈ ਬੇਟਾ, ਇਹ 2000 ਆਏ ਨੇ, ਹੈ ਇਹਦੇ ਚੋਂ ਇਹ 800 ਤੂੰ ਰੱਖ ਲੈ, ਹੈ ਤੇ 1200 ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਸੇਠ ਨੂੰ ਕਿਰਾਇਆ ਦੇ ਆਵਾਂ, ਹੈ ਇਹਦੇ ਚੋਂ ਨਿੱਕੀ ਦੀ ਫੀਸ ਵੀ ਦੇਣੀ ਆ, ਨਾਲੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖੀਏ ਪੈਸੇ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਖੂਨ ਪਸੀਨੇ ਦੀ ਕਮਾਈ ਆ। ਲੈ ਬੇਟਾ ਮੈਂ ਹੋ ਕੇ ਆਉਣਾ। ਲੱਗਦਾ ਬਾਜੀ ਮਨੀ ਆਰਡਰ ਆਇਆ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਝ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਲਾਓ। ਮੈਂ ਅੱਬੇ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਬਗੈਰ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਪਾਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿਆਂਗੀ। ਅਜੇ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਪੈਸਿਆਂ ਚ ਰੁਖਸਾਨਾ ਦੀ ਫੀਸ ਤੇ ਘਰ ਦਾ ਰਾਸ਼ਨ ਵੀ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਓਏ ਇਸ ਘਰ ਦੇ ਖਰਚੇ ਤੇ ਖੁਦਾ ਵੀ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਲੈਣਾ ਭਾਈ ਜਨ ਆਓ ਨਾ, ਰੁਕ ਕਿਉਂ ਗਏ ਹੋ? ਉਹ ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿੱਥੇ ਨੇ? ਦਰਅਸਲ ਅੱਜ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਤੇ ਦੱਸੋ ਆਖਰ, ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਐਡੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਦੱਸਣ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ? ਦਰਅਸਲ ਵੱਡਿਆਂ ਨਾਲ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ। ਰੁਖਸਾਨਾ, ਰੁਖਸਾਨਾ, ਸਾਡੇ ਨੂੰ ਆਖ, ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਫਜ਼ੂਲ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਮੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਅੱਬਾ ਜੀ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਰੁਖਸਾਨਾ, ਆਪਣੇ ਪਾਜੀ ਨੂੰ ਆਖਦੇ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਯਾਦ ਦੀ ਕਬਰ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਚ ਬਣਾ ਕੇ ਚੀਲਾਗਾ। ਜੂੰਜੀ ਰਹੋ ਬੇਟਾ, ਜੂੰਜੀ ਰਹੋ। ਅੱਬਾ ਜੀ, ਜੇ ਅੱਜ ਫੀਸ ਨਾ ਮਿਲੀ ਤੇ ਨਾ ਕੱਟਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਉਹ ਨਾ ਕੱਟਿਆ ਜਾਏ ਤੇਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦਾ, ਚੱਲ ਜਾ ਆਪਦਾ ਭੈਣ ਨੂੰ 300 ਰੁਪਈਆ ਦੇ ਜਾ। ਅੱਬਾ ਜੀ, ਅੱਬਾ ਜੀ, ਅਲਮਾਰੀ ਚ ਪੈਸੇ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਲੱਗਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਚੋਰ ਪੈ ਗਿਆ। ਇਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਆਪਦਾ? ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸੀ ਕਿ ਰਕਮ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖੀ, ਹੁਣ ਰੁਖਸਾਨਾ ਦੀ ਫੀਸ ਨਾ ਗਈ ਤੇ ਕੀ ਬਣੇਗਾ? ਸਾਡੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਚੋਰੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੋ ਸਕਦਾ ਬਾਜੀ? ਜਿਸ ਘਰ ਦਾ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤਰ ਆਵਾਰਾ ਤੇ ਨਲਾਇਕ ਹੋਵੇ ਉਸ ਘਰ ਦਾ ਚੋਰ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ।
मैं यकीन है ये चोरी बाबर ने की थी। बाबर जे माल मुगे दे डेरेदारा को उधार मंग लै ओए शेर बाद खां दे पराने भुखे नंगे नहीं कदे इनकार नहीं करनगे। ओए बकवास बंद करो बुजी खान मुंडे नु पुठी मत ना दे जुए दी खेड़ च मंगण वाला हमेशा लई मंगता बन जांदा ई। भलवान जी 200 रुपए उधारा मिल जाए ते सारा माल ही जीत लवां। अरे आया जवारिया ते लंगा घोड़ा मैदान कदर ही दसिया। बाबर तू साडे डेरे दा पुराना खिलाड़ी है जा रकम लेके आ असी तेरे आन तक दरी नहीं चुकांगे। ठीक है भलवान जी मैं हुणे पैसे लेके आया। अच्छे ती आए सी बैठे ना रहिए। बाबर अब्बा जी तुसी हाले तक जाग रहे हो? जिन्ना लोकां दे नसीब सौ जान उन्हां नू जागना ही पैंदा है। ओ अब्बा जी हर वेले ना उम्मीदी दी गल्लां करदियां छड़ दियो। जवान पुत्तर घर दा चोर बन जाए ते उम्मीदां दे महल मुनारे टह जांदे ने। दस ओ बेईमाना भरा दी खून पसीने दी कमाई दा ते ला के तू सानू पाई पाई तो मोहताज क्यों कीता? ओ तू चोरी क्यों कीती? कौन कहना कि मैं चोर हां? झूठ बोल के तू सच दी आंखां धोखे दी मिट्टी नहीं पा सकदा। तू चोर है ऐस कर दिया उम्मीदा दा तू मुजरी में जवान पहना दा तू ना फरमाने बाप ने हुक्म दा। अब्बा जी लगदा बुढ़ापे ने तुहाडी मत मार दित्ती है। तू ठीक कहना तू बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। जिथे तेरे वर्गे बेगैरत पुत्र पैदा हो जान उथे मापे मेरे वांगू पागल हो जांदे ने। तू 800 रुपया नहीं चुराया अपनी छोटी बहन दा मुस्तकबिल चुरा लिया। मैं तेनु माफ नहीं करांगा मैं तेनु जानो मार दियांगा। बस करो अब्बा जी इन्हें माफ कर दे। आज ते मैं इन्हें जरा भी माफ नहीं करांगा। मैं तो डेगी हाथ जोड़ लिया इन्हें माफ कर दो। रुखसारा दी फीस का बंदोबस्त मैं आपे कर लांगी। हाँ बाबर मेरे खुदा इलाका होवे शेर बाज खां दा ते चूहे दी दरी भी पाओ तुसी ते अद्धा माल मेरे वीर दे डेरे ते ना पहुंचे ऐ किस तरह हो सकदा है? एक बारी माफ कर दियो फिर हो जी गलती नहीं होएगी। असी गलती करन वाले नु सजा जरूर देने आ ते तोड़े वर्गे छोटे छोटे बदमाश जेड़े साड़ी झूठ खा के पले ने याद रखो लखी ने कमियां दी गुस्ताखी कदे बर्दाश्त नहीं की। लखी जी एक मौका और दे दो। मिन्ता करके अपने चूसे का कद छोटा ना कर ओए मैं शेरबाज खां दी पैणी नहीं ओदा परावा। इन्हां दीआं मुश्का कस के इन्हां नूं डेरे ते लै आओए। असीं जानने आ साडी पैण लखी लखां मर्दां ते पारी है और तेरी तक दे कैदी तेरे अजाब दा निशाना क्यों बन गए ने? वीरा इन्हां बदबख्तां ने अज लखी नूं टैक्स देण तो इनकार किया सी इस लई मैं इन्हां दीआं मुश्कां बन के तेरे पैरां च लिया सुट्टिया है। ओ इन्हां शोधियां नूं सजा भी आप सुना दे शेरनीए। सरेआम किसे बदमाश दा बचका टुट जाए ते अंदर ही अंदर मर जांदा है पर ऐ ते मैनूं बदमाश ही नहीं लगे सारे रस्ते मेरे पैर फड़दे आए ने मेरियां मिन्तां करदे आए ने इन्हां दे रस्ते खुलवा दे वीरा। खुश कीते लखिए तेरे जेही पैर होवे ते भरावां दी लोड़ ही नहीं पैंदी। पर मैं सोचना वा साडा होण वाला पनवैया केटा जीदार होवेगा।
तोड़ा भनवैया हाले तक किसे मां ने नहीं जमया, पर एक गल याद रखी वीरा, लखी अपना वर ओनू मनेगी जेड़ा पांच गोलियां खा के मेरा हाथ चुमेगा। लगदा साढ़े ना रिश्तेदारी की गण मारन वाला बदमाशा का सुल्तान होगा। अब्बा जी, अब्बा जी, सुल्तान, अब्बा जी, सुल्तान, मेरा पुत्र तू आ गया है, या अल्लाह तेरा लख लख शुक्र है। ओ आपदा रुखसाना, ओ मर जा रही हो, छेती नाल बाहर आओ, ओ वेखो तुहाडा वीर आया। ओ दाड़िया अगे आ जा, ओ तेरा सारा बचपन ऐसे घर च गुजरिया, ओ हुण जवान होके शर्माण क्यों लग पिया है? नहीं मास्टर साहब, ऐ गल नहीं है, बस सुल्तान आ गया ना, तो हुण मैं अपने घर चैन दी नींद सोवांगा। खुदा हाफिज। सुल्तान, लगदा उस बदबख्त ने तेरा मान भी तोड़ दिता है। तुसी ठीक आख्या सी अब्बा जी, बाबर बुराई दियां रावां दा मुसाफिर है, जेड़ा साडे अदब की मंजिल तो बहुत दूर टुर गया है, हुण उहदे वापस आने की आस ना लाणा अब्बा जी। मैं तेनू आख्या सी सुल्तान, जुए ने बाबर दी अखा चो हया कढ के उनू बेअदबी दे अन्ने खूज तका दे देता है, पर वे सुल्तान तू इस गल नू दिल ते न लानी। अब्बा जी, अज उन्हें जवारियां दे सामने वड्डे भरा दी अख चक पा के भरा दे मान दा लक तोड़ दिता है। खैर, तुसी आपदा दी शादी दी तैयारी करो, मैं बड़ी छेती वापस ड्यूटी ते जाना चाहना हूं। नहीं नहीं सुल्तान, छोटे भरा ने तेरा दिल तोड़िया है, पर इस बुढ़े प्यू ने दो वरे तेरा इंतजार किया। बेटा, मैनू अपना चेहरा रज रज के वेख लैण दे पुत्र। अब्बा जी, लगता मैं ते बाबर आमने सामने आ गए, ते मैं शर्म नाल मर जावांगा। अब्बा जी, भाईजान आखो कि मैंने एक बारी माफ कर देना। मैं वादा करना वा भाईजान, जे अज तो बाद जुआ खेडां ते रब करे मैनू मौत आ जाए। बाबर, नहीं बाबर, अरे किहो जी गल कीती हो यार। मैनू अफसोस है सेठ साहब, ताडे शौक दी टाणी ते खिलन वाले फुल नू मास्टर रला बख्श अपनी जिद दे गुलदान च सजाण दा फैसला कर रहा है। मुंशी, खुल के गल कर। अज रात नू आपदा दे हत्थां ते किसे होर दी मेहंदी लग रही है सेठ साहब। मुंशी, जे तू आपदा दियां खुशियां दे गीत हम दी शहनाई च बदल देवे ते मैं तेनू मालो माल कर देंगा। उफ अल्ला बाजी, तां ते मेहंदी वाली रात ही इना रूप चढ़िया है, सोचनी आ ब्याहली रात जदों तुहानू ताड़ा दूल्हा वेखेगा ते बेहोशी हो जाएगा। बाबर यार, भाईजान मैंने याद है, तू सीधे सुनहरी दुकान ते चला जा, उनको भाई सुल्तान कहना हिसाब करके जेवर तेरे हवाले कर दे, जा छेती ना मेरा भरा। लो भाईजान, मैं गया ते आया। सुल्तान ए तू, ओ तू आप जाना सी सुनहरे कोल। ओ बाजी, जिनी देर तक असीं उहदे इतमाद नहीं करांगे, ओ अपने आप नूं मुकम्मल इंसान किस तरह समझेगा, मेरा ख्याल है जिंदगी च कोई गलती नहीं करेगा। अल्लाह तेरी जबान मुबारक करे। सलाम मुंशी चाचा। वालेकुम सलाम बाबर पुत्र, किधर जा रहे हैं? सुनियारे को जेवर लैन चल दिया। आज आपदा बाजी की शादी है ना। अच्छा अच्छा अच्छा, ये मतलब है हुण खैर लाल आपदा भी अपने घर टुर जाएगी। पर एक गलत दस बाबर पुत्र, तू अपनी भैन दे दाज विच की दे रहा है? तुहानू पता है मुंशी जी, हाली तो मैं आप बेकार हाँ। जरा सोच बाबर पुत्र,
तेरा भरा अपनी भैन दे व्याह लई सब कुछ कर रहा है। जे तू अपनी भैन दे दाज च कुछ ना दिता तो फिर सारा जग तेनू ताने मारेगा। पर मेरे को जहर खान नू पैसा नहीं मुंशी चाचा। पर जे तू चाहे ते रातों रात अमीर हो सकना है। पर ओ किस तरह मुंशी जी? पर पैसे तेरे को है ना? हाँ। ते चला मेरे ना, ते चल के राज के दाना। मैनू यकीन आज जित तेरा मुकद्दरी। हुण चल ना बाबर पुत्र, ते आज अपनी पिछली हार नू जित विच बदल ले। ठीक है मुंशी चाचा, जे तू कहना तो मैं अपनी जिंदगी का आखिरी जुआ जरूर खेडांगा। हाँ, एगल चला चला शावर। मैं तेरा अखा मन के मुंशी चंगा नहीं कीता। ओए पागला, डरेगा ते मरेगा। पर मेरी गल सुन, पैसे दे तू हरी गया ते घर जाके की जवाब देगा? और बाकी ते कड तू भी ला दे। चल चल शावर। नहीं नहीं, ऐ नहीं हो सकता। असी शेर बास खान दे भरावा, साडे देश से जितया माल कोई नहीं लेके जा सकता। ऐ साडी तोहीन है। Thank you.
शगना वाले घर च की ले आए हो तुसी? वो बोल दे नहीं, कोई कौन मार गया है? एदे मुंह तो आपे ही कपड़ा चुक के देख लो मास्टर जी। ये की बुझारता पा रहे हो? वो दस दे क्यों नहीं, कौन है? अब्दा रुख सादा और सुल्तान है अपने पैरी टूर के जान आला लाश बन के काल आ गया बाबर मर गए रानिए तेरी डोली दा कार अगले जहान टुर के आई एनू पुछते सही एनू रुपये हारण आला जुआरिया आज अपनी जिंदगी कित्थे हार है ओ मैनू दसो ओ लोको दसो ओ कोई ते दसे ओए दसो गरीब मास्टर दे वेड़े चो ओदी उम्मीद दा बूटा किन्ने पुट्टिया ओए मैनू दसो ओए कोई ते दसो खुदा दा वास्ता जे कोई ते दसो ओए दा लायक पुत्तर आप मर के मां प्यो नू क्यों मार दे दे ने जुर्मे करते रहे सजा सारू मिलती है ए ते एक बारी मरते रहे सारू जिंदगी पल पल जीना ते मरना क्यों पैदा है रब्बा आज मेरी एक फरियाद गौर नाल सुन ले जिस घर नलायक पुत्र देना है उस घर मौत दा फरिश्ता भी डाली भेज दिया कर ताकि शरीफ मां पे बदनाम पुत्रा नाल प्यार पहाड़ तो पहला पहला मर जा मर जा ਬਾਬਰੂ ਆਖ ਵੀਰਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲ ਕੇ ਪੈਰਾਂ ਨਾਲ ਤੋਂ ਪਿਆਰ ਦੇ ਬੋਲ ਬੋਲੇ ਇਹਨੂੰ ਪੁੱਛ ਇਹਨੇ ਇਹਨੇ ਮੇਰੀ ਬੇਦੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਖੂਨ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਰੰਗਿਆ ਮੈਂ ਤੇ ਹਾਲੇ ਰੁਖਸਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਤੇ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਰੁਸ ਕੇ ਕਿੱਧਰ ਟੁਰ ਪਏ ਨੇ ਤੀਆਂ ਦੇ ਸਾਵਰਾਂ ਸਾਲਣ ਵਾਲੇ ਬਾਬੂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਲਾਡਲੇ ਪੁੱਤਰ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਤੇ ਵੰਡ ਲਈਏ ਪਰ ਮਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਗਿਆ ਰੱਬਾ ਹੈ ਰੱਬਾ ਤੀਆਂ ਕੋਲ ਪਿਓ ਤੇ ਭਰਾ ਨਾ ਕੋਇਆ ਕਰ ਐਨੀ ਮਾੜੀਆਂ ਐਨੇ ਡੂੰਗੇ ਫਟ ਖਾ ਕੇ ਉਮਰਾ ਭਰ ਦਾ ਰੋਲਾ ਚੋਲੀ ਪਾ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਰ ਮਾਦਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ सुल्तान तेरे भरा की लाश घर पहुंच गई है तू इथे की ले रहे है जा अपने भरा की लाश से जाके मातम कर नस जा नहीं तो साढ़े हथों मारिया जाएगा तुसी मेरे का थूरी विछाई है ते मैं अपनी शराफत अपने भरा की कबर दफनाई है याद रखा है जिसे अपने मरचन और आप मरचन दे जेड़ा आप मर जाए और जग मार दें दे
ਕਦੇ ਵੀ ਪਰ ਲਪੇਟ ਕੇ ਲੰਘਦੇ ਨੇ ਉਸ ਘਰ ਚ ਖਲੋ ਕੇ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਤੂੰ ਕੌਣ ਏ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਭਰਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਾਸੂਮ ਭਰਾ ਦੇ ਕਾਤਲਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਦਾ ਤੋਹਫਾ ਦੇ ਆਇਆ ਵਾਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਮੌਤ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਬਣ ਗਿਆ ਇਸ ਲਈ ਲੱਖੀ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਹੱਥੀ ਮਾਰੇਗੀ ਚੂੜੀਆਂ ਵਾਲੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਅਸਲਾ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਮੌਤ ਦੇ ਖੌਫ ਤੋਂ ਲੁੱਕ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਆਪਣੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਭਰਾ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰਨੀ ਅੱਜ ਸੁਲਤਾਨ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਦੀ ਮੌਤ ਤੋਂ ਉਹਨੂੰ ਸਦਕਾ ਲਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸ਼ੇਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਰ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਤੂੰ ਗੋਲੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਉਹਦੀ ਦਹਿਸ਼ਤ ਨਾਲ ਮਰ ਜਾਣਾ ਸੀ ਆਪਣੀ ਖੁਸ਼ਨਸੀਬੀ ਤੇ ਨਾਸ ਕਰ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਚਲਾ ਜਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਤੇਰੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਭਰਾ ਨੇ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਦੀ ਜੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪਰ ਅੱਜ ਇੱਕ ਸ਼ਰੀਫ ਆਦਮੀ ਨੇ ਸ਼ਰਾਫਤ ਦਾ ਚੋਲਾ ਲਾ ਕੇ ਦੋ ਕਤਲ ਕੀਤੇ ਨੇ ਸ਼ੇਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਵੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੱਸਦਾ ਹੀ ਸੁਲਤਾਨ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਅਜ਼ਾਬ ਬਣੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਦੀ ਕਬਰ ਤੱਕ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਈ ਨਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇਗਾ ਆ ਸੇਟਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਮੁਸੀਬਤ ਕੋਲੋਂ ਬਚਣ ਲਈ ਸਾਡੀ ਤਾਕਤ ਦੇ ਤਲੇ ਚ ਪਨਾ ਲੈਣ ਆਇਆ ਹੈ ਤੂੰ ਗਲਤ ਸਮਝਿਆ ਸ਼ੇਰਬਾਜ਼ ਮੈਂ ਤੇ ਸੁੱਤੇ ਹੋਏ ਸ਼ੇਰ ਦੀ ਪੂਛਲ ਤੇ ਪੈਰ ਰੱਖਣ ਆਇਆ ਵਾਂ ਮਤਲਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸੇਟਾ ਮੇਰੀ ਸੋਚ ਦੀ ਗੱਲ ਪਿੱਛੇ ਤੇਰਾ ਹੀ ਮਤਲਬ ਖਲੋਤਾ ਹੈ ਸ਼ੇਰਬਾਜ਼ ਜ਼ਰਾ ਸੋਚ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਇੱਕ ਕਮੀ ਕਮੀ ਤੇਰੇ ਘਰ ਚ ਆ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜੁਰਤ ਦੇ ਪਟਾਖੇ ਚਲਾ ਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਹੁਣ ਇਹ ਕੋਈ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਯਾਰ ਸਾਡੀ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਦਾ ਇਕਰਾਰ ਹੈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣੋ ਖਾਨ ਜੀ ਸੁਲਤਾਨ ਨੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦੇ ਘਰ ਚ ਖਲੋ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਪੱਥਰ ਮਾਰਿਆ ਜੀ ਸ਼ੇਰਬਾਜ਼ ਜੇ ਤੂੰ ਸੁਲਤਾਨ ਕੋਲੋਂ ਆਪਣੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਦਾ ਬਦਲਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹਨਾ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣ ਤੇਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਘਰ ਦੋ ਹੁਸਨ ਦੀਆਂ ਮੂਰਤੀਆਂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤੋੜ ਫੋੜ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਕਰੋ ਸਭ ਅੱਛਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਜ ਰਾਤ ਸੁਲਤਾਨ ਦੀਆਂ ਪੈੜਾਂ ਸ਼ਰਾਫਤ ਦੀ ਛੱਤ ਤਲੇ ਨਹੀਂ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਦੀ ਕੰਧ ਚ ਭੁੱਲੇ ਲੁੱਟਣ ਗਿਆ ਕੌਣ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ੇਰਬਾਜ਼ ਖਾਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਲੱਗ ਕੇ ਟੁਰ ਪਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਰੁਕ ਜਾ ਕੌਣ ਹੈ ਤੂੰ ਇਸ ਘਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਰਖਵਾਲਾ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਲਤਾਨ ਦੀ ਗੈਰਤ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦੇਗਾ ਰੁਕਸਾਨਾ ਆਪਣੇ ਬਾਜੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਘਰ ਚ ਨਹੀਂ ਰਹੋਗੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚਲੋਗੇ ਹਾਂ ਜੀ ਇਹ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਮਾਰ ਸੁੱਟੇ ਜੇ ਨਾ
ਕਾਮ ਲੋਕ ਧਰਤੀ ਦਾ ਬੋਝ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਦਿਆ ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਰ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੋਂ ਚੁੱਕ ਦਿੱਤਾ ਏ ਪਰ ਸੁਲਤਾਨ ਤੇ ਉਸ ਬਦਬਖਤ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸ਼ੇਰ ਬਾਜ਼ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਏ ਯਾਦ ਰੱਖ ਜਿਸ ਦਿਨ ਉਸ ਪਕੌੜੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਸਾਹਮਣਾ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸੇ ਦਿਨ ਮਾਰਿਆ ਜਾਏਗਾ तेरे बदमाश परा ने मेरी शराफत नाल खेडन की कोशिश की है ते मैं तन अगवा करके तेरे बदमाश परा ने अपनी चुनौत का नजारा जरूर बहाना ही ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ ਤੇਰੀ ਸ਼ਰਾਫਤ ਦੀ ਸੱਚਾਈ ਨੇ ਲੱਖੀ ਦੇ ਫੌਲਾਦ ਵਰਗੇ ਇਰਾਦੇ ਨੂੰ ਬਦਲ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਸੁਲਤਾਨ ਜੇ ਤੂੰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਨਿਕਲਣ ਵਾਲਾ ਸੂਰਜ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਆਪਣੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਨਿਕਲਦਾ ਪਰ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਚੰਗੇ ਕਿਰਦਾਰ ਨਾਲ ਲੱਖੀ ਦਾ ਦਿਲ ਜਿੱਤ ਹੀ ਲਿਆ ਜਵਾਨ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਭਰਾ ਆਪਣੇ ਨਫਸ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰਾਫਤ ਦੀਆਂ ਜ਼ੰਜੀਰਾਂ ਨਾ ਪਾਉਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕੋ ਦੂਜਾ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਲੱਖੀਏ ਤੂੰ ਮੈਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੀ ਭੈਣ ਲੱਖੀਏ ਸ਼ੇਰ ਬਾਜ਼ ਖਾਂ ਆਪਣੀ ਨਫ਼ਰਤ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਸ਼ਾਹ ਰਾਹ ਵੱਢਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੇਗਾ ਪਿਆਰ ਦੀਆਂ ਕੱਚੀਆਂ ਕੰਧਾਂ ਨੂੰ ਪੱਕਾ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਏ ਸੁਲਤਾਨ ਦੇਖ ਲੈ ਲਾਲਾ ਲੱਖੀ ਨੇ ਤੇਰਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੇਰੇ ਪੈਰੇ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੂੰ ਲੱਖੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਰਾਤ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਗੁਜ਼ਾਰਨ ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਕੀਤਾ ਏ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਕਬਰ ਤੇ ਹਨੇਰਾ ਇਸ ਗੁਜ਼ਾਰਨ ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਧੋਖੇ ਬਾਜ਼ ਤੇ ਫਰੇਬੀ ਭੈਣ ਦਾ ਭਰਾ ਬਣ ਕੇ ਜੇ ਤੂੰ ਸੁਲਤਾਨ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ ਏ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਦਾ ਨਾਂ ਉੱਚਾ ਕਰਨ ਲਈ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਮਰਵਾਇਆ ਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਇੰਤਕਾਮ ਦਾ ਨਾਂ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਨ ਲਈ ਤੈਨੂੰ ਮੌਤ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਵੱਲ ਤੋਰ ਦਿਆਂਗਾ ਤੂੰ ਸਿਰਫ ਮੌਤ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਣਿਆ ਸੁਲਤਾਨ ਮੌਤ ਦੇਖੀ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਮੌਤ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਵਿਖਾਉਂਗਾ ਤਗੜਾ ਜਾਏ ਖਬਰਦਾਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਵਰਨਾ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਗੋਲੀ ਤੇਰੀ ਹਿੱਕ ਚੀਰ ਦੇਗੀ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਜੇ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਨਾ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਇਹਨੇ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਦੇਣੀ ਸੀ ਇਸ ਮਖਰੂਰ ਤੇ ਕਾਤਲ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲੋਏ ਲੱਖੀਏ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵਾਂਗਾ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬਾਲਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣਾਵਾਂਗਾ ਜੇ ਸੁਲਤਾਨ ਦੀ ਸਬਰਤਾ ਹੋਈ ਤੇ ਫਾਂਸੀ ਦਾ ਫੱਦਾ ਉਹਨੂੰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਖੋ ਕੇ ਕਬਰ ਦੇ ਹਨੇਰੇ 'ਚ ਲੈ ਜਾਏਗਾ ਨਹੀਂ ਬਾਜੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਮਰਦੇ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੀ ਰੁਕਸਾਨਾ ਤੂੰ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜਿੰਦ ਵੇਚ ਕੇ ਵੀ
सुल्तान की जिंदगी बचा लांगा। लाड़िया तीर की जिंदगी बचाने लई बहुत बड़े वकील की लोड़ है, ते बहुत बड़ा वकील बहुत बड़ी रकम मंगेगा। बड़े वकील का मुंह बंद करने लई मैं रकम का बंदोबस्त कर लांगा, तुसी फिक्र ना करो, रब ने चाहे ते सब ठीक हो जाएगा। लाड़िया गिन ले पूरे 20,000 की रकम ही। गरीब गरीब ना धोखा करके जिंदा नहीं रह सकता उस्ताद, मैं तेरे ते पूरा इतबार है। मोती मैं जानना वा तू जानवर होके मेरी बड़ी मदद की थी है। इंसानी जरूरतों को पूरा करने लिए मैं तेनों गैरों के हाथ बेच लिया, मैं माफ करी यार, माफ करी। कौन हो तुसी? ओए जे मौत का तारफ हो जाए ते बंदा मरन तो बहुत पहला मर जांदा है, ओए जे जिंदगी चाहना है ते पोटली साढ़े हवाले कर दे। ऐस पोटली जख्म नहीं, एक बेगुनाह कैदी की आजादी बंदे, ऐ पोटली मैं तुहाडे हवाले नहीं कर सकता। अपनी जान बचाण दा चारा कर, ओए तू मर गया ते तेरी लाश कमेटी वाले लै जाणगे। ओए जिदा कोई ना होवे ओदा अल्लाह वारिस हुंदा है, तुसी मेरे रस्ते चो हट जाओ, खुदा दा वास्ता मेरे रस्ते चो हट जाओ, तुहानू अल्लाह दा वास्ता मेरे रस्ते चो हट जाओ। घबराने वाली कोई गल नहीं, बाजू टूट गया, कुछ जरबा शदीद ने, इस वास्ते तुहाडे मरीज नू कम अज कम 3 महीने इस हॉस्पिटल च जेरे इलाज लेना पवेगा। अपने जख्मी होने का अफसोस नहीं है, अफसोस इस गल का है कि मैं उन्हें को रकम नहीं बचा सकिया। पाजी हुन पाजन सुल्तान दा मुकदमा किवें लड़ांगे? मुकदमा लड़ना जरूरी है आपदा, नहीं थे खुदा ना करे उन्हें फांसी भी हो सकती है। रब ना करे, तकदीर ने तो एक एक करके साड़ी को साड़ा हर सहारा खो लिता है, पर मैं समाने की हर मुसीबत नाल टकरा जावांगी। मैनू तर तर जाके भरा की जिंदगी लिए पीखनी मंगनी पई, तो अल्लाह की सौ में तरीख नहीं करांगी। मैनू यकीन दे इंशाला मेरा भरा सुल्तान एक ना एक दिन जरूर बरी होगा। तो एक दिन जुर्म की राज कंद बन के मैंने जेल दिया कंधा च पचाया सी, अज मैं तेरी मां बन के तेन तेरी अखीर का मुंह खावांगा। तारजन की नाकामी शेरबाज खान ली चैलेंज खान। चुप कर जा लखिए, चुप कर जा, मैं फैसला किया है कि जेल दिया उच्चा कंधा टप के सुल्तान की कबर किसे पार्क च बनावांगा। बदमाशी दे तख्त ते बैठ के नीवा ना वे खान, छोटे मोटे बंदे का कतल करना तेरी शान नहीं,
जेड़ा काम तेरी झूठ खान वाले नहीं कर सके और लखी करेगी। जेल दिया उच्चिया कंधा नू सुल्तान दे लहू दा पोचा दे के जुर्म दी किताब विच एक नवी दास्तान लिखांगी। लखी नहीं समझ ले अज मौत तेरे नाल मुलाकात करन आई है। अपनी अला दा बुत तोड़ के मेरे प्यार दा इकरार करना लखिए, नहीं ते तेरे अंदर दी औरत तेरे प्रा दी बदमाशी दी सूली उत्ते सहक सहक के दम तोड़ देगी। बदमाशी ते लखी दो सकिया पैणा ने दुश्मना, आज लखी तेनु अपनी दिलेरी दा पहला लश्कारा जरूर दिखाएगी। तू लखी दे वार करो एक वारी बच गए सुल्तान, पर याद रख जे कानून ने तेनु फांसी दे फट्टे ते ना चढ़ाया ते लखी तेनु तेरी रिहाई दी सलामी देन जरूर आएगी। और लखीए असियन तेरे प्यार दी निशानी समझ के आए अपने सीने नाल ला के रखांगे। पीड़ दूरी वाली छेती छेती दूर कर दे, ओ पीड़ दूरी वाली छेती छेती दूर कर दे, दंग दिए तन्हाई सही जाए ना जुदाई, ओ दंग दिए तन्हाई सही जाए ना जुदाई, तन सौ मेरी कम है जुद कर दे, पीड़ दूरी वाली छेती छेती दूर कर दे, पीड़ दूरी वाली छेती छेती दूर कर दे। तेनु मैं तो खोले
छेती छेती दूर कर दे। तीर दूरी वाली छेती छेती दूर कर दे। छेती छेती दूर कर दे। आजा आजा आपदा बेटा आजा, घबरा ना। सेठ करीम बड़ा खुदा तरस आदमी है, मैनू उम्मीद है तू इतो खाली हाथ नहीं जाएंगी। मुंशी ठीक कहता है, तुसी अपनी जरूरत दसो असी पूरी करांगे। सेठ साहब प्रात मुकदमा लड़ ली, तेन 50,000 रुपए की जरूरत है, जे मिल जाए तो मेरा भरा फांसी के तख्ते तो वापस आ सकता है। ओए 50,000 दिखी, 50 लाख तेरे सिर तो वार के तेरी जेब च पा दिया, पर मैनू उधार लेन देन आले कोलो सख्त नफरत है। हाँ जे तू पसंद करे ते रकम मैं तेरे हुसन दी तराजू तोड़ के तेरी झोली भर सकना। सेठ करीम कल इत्थे खलो के मास्टर अल्लाह बख्श ने इनकार किया थी, आज जो दी बेटी तेरी ख्वाहिश के मुंह से अपने इनकार की चपेट मार के जा रही है, पर याद रखी इज्जतदार मर जाते ने पर अपनी इज्जत नु नीलाम नहीं होने देंगे। आपदा ए वापस आएगी, इनू हुण जान दे मुंशी, ए मेरा तजर्बा है आएगी। सलामकुम वकील साहब। जी फरमाए। मैं तोड़ा बड़ा ना सुने, सारा शहर कहता है कि तुसी अब तक कोई केस नहीं हारिया। तुसी ठीक सुने है, पर केस की है? ए मेरे पराधी FIR की रिपोर्ट है, मैं उन्हें फांसी तो बचाना चाहनी हूँ। रिपोर्ट तो थानेदार ने बड़ी ठुक के लिखी है, पर फिक्र वाली कोई गल नहीं, मेरी दलीलों का खंजर तुहाडे भरा दे गले च पैण वाला रस्सा वढ़ देगा। मेरा भरा बरी हो जाएगा ना? इंशाल्लाह तेरा भरा बरी हो जाएगा, पर मैं करंसी की जबान च गल करन दा आदी हाँ, पहली पेशी ते 30,000 रुपया लवांगा। मैं वादा करना वा तीसरी पेशी ते तेरे भरा नूं बरी करा देंगा। तुसी यकीन करो वकील साहब, मैं एक मुसीबत ज्यादा लड़की हाँ, मैं इस वे तुहाडी फीस नहीं अदा कर सकती, तुसी मेरे भरा नूं रिहा करा दिओ, मैं वादा करदी हाँ तुहाडी पाई पाई अदा कर देंगी। पर मैं इनकार ना करना वकील साहब, मैं तुहाडे अगे हाथ जोड़नी हाँ। ठीक है, इस गल लई वैसे भी यह जगह मुनासिब नहीं, तू मेरा कार्ड रख लै ते परसों शाम ठीक 5 बजे तू मेरी कोठी ते आ जावी। बहुत बहुत शुक्रिया वकील साहब, तुहाडी बड़ी बड़ी मेहरबानी, खुदा हाफिज। लगता है इस लड़के का चेहरा एदी मजबूरी का इश्तिहार है। दर्शनी इंज लगता है अपनी जरूरत की उंगली फड़ के इत्थे आ गई है। तू अखां ली औरत है मैडम, ते इस मजबूर की जरूरत भी पूरी कर दियो। बोल तैन किन्नी रकम की जरूरत है? मैडम जी मैनू भैन की पढ़ाई लई ते भरा नूं फांसी तो बचाण लई 50,000 रुपए की जरूरत है, मैं नौकरी करके तुहाडी पाई पाई अदा कर देंगी। तू अपनी तकदीर बदलना चाहनी ते साढ़े नाल इस बदनामी दे बेड़े विच बह जा, उतरन चढ़ वाले मुसाफर तेनू माला माल कर देंगे। मैं कुछ समझी नहीं। इन्हें लड़के नू गौर ना वेख, ए सारिया नौकरी की तलाश विच इत्थे आईयां सन, पर मैं शहर के सारे रईसां नू इन्हां दा नौकर बना दिता। तू मैनू कित्थे ले आई है?
तू ठीक जगह ते आई है। तेरी पहली रात ते तेरा पहला तमाशबीन तेरी ये सारी ये जरूरतें पूरी कर देगा। नहीं नहीं, मैं अपनी शराफत ते मरे हुए प्यो की इज्जत तू बर्बाद नहीं कर सकती। सोच ले, असे कभी भी किसी नाल जबरदस्ती नहीं की थी। तू बेइज्जती दी रात ही ओ मुसाफिर मिसेस दोस्त जिन्हों इज्जत ते खैरत दा कोई राह याद नहीं। तू मैनू पावे कम देना ते पर मैं अपना आप कदी नहीं वेचांगी, कदी नहीं वेचांगी। आपदा रुक जा, आपदा अस्सलाम वालेकुम वकील साहब। आओ ना, मैनू पता सी तू जरूर आएगी, बैठना। जी शुक्रिया। बैठ जा। शाबाश। हुन दस की चाहनी है। जी तुसी मेरे भरा दा मुकदमा लड़ लो, ताड़ा मैं एहसान सारी जिंदगी नहीं भुलांगी। मैनू एहसान करन दी आदत नहीं, मैं कोर्ट विच खलो के तेरे भरा दा मुकदमा ते लड़ सकना वा, पर ओदी इक शर्त है। की शर्त है तोड़ी वकील साहब? शायद तू नहीं जानदी कि इस दुनिया दा निजाम कुछ लैण ते कुछ देण ते चल रहा है। पर मेरे कोल ते तुहानू देण लई कुछ भी नहीं वकील साहब। मेरी अख दी परख धोखा नहीं खा सकती। मैं जानना वा कि तू एक अमीर लड़की है। तानू गलत इतला मिली है वकील साहब, मैं ते बहुत ही गरीब लड़की हूं। जिस लड़की कुल हुसन दी करंसी होवे ओ गरीब नहीं हो सकती। तुसी कहना की चाहते हो? जो तू समझना नहीं चाहती, जे तू चाहे ते मैं अपनी फीस तेरे लुस लुस करते हुए पिंडे चो वसूल कर सकना वा। नहीं नहीं वकील साहब नहीं, मैं अपनी इज्जत नु गुनाह दे पिंजरे च कैद करके अपने प्राधी रिहाई नहीं वेख सकती। जबरदस्ती करना मेरी आदत नहीं, पर ना जान ले कि तेरा इनकार तेरे भरा दे गले विच फांसी दा फंदा पा सकता है। अगर लड़के की खिदमत पसंद ना आए तो तुहाडे कोलो मैं एक पैसा भी नहीं लांगी। ओके जी, ओके बाय। फार्मेसिस्ट दोस्त, तू वाकई एक कामयाब कमीशन एजेंट है। मैं इसलिए तेरे शोरूम में चाहिए। ओ गुड, मैंने यकीन सी तू एक ना एक दिन जरूर आएगी, पर मैंने एना दस दे कि तेरी पहली रात की दलाली किने कीती सी। समझ ले जरूरत मेरी दलाल बन गई है, तो मैंने जबरदस्ती ने खरीद के ब्याह रुका लेता है। अपनी कल की कहानी भूल के आज की कीमत वसूल करन दा असूल बना ले आपदा। मैं आप दोनों हालात की कब्र च दफन कराई हूं मिसेस दोस्त, इस वेले तेरे सामने आपदा नहीं रीटा खलोती है जिहड़ी जिस्म ते कारोबार का एक हिस्सा बन चुकी है। तू फिक्र ना कर आपदा, मेरे अड्डे ते तेरी अज की रात का खरीदार साडा पुराना गाहक होवेगा, ते मैनू यकीन है कि ओह तेनू एक रात का 20,000 रुपया जरूर देवेगा। मैं ओहदे नाल गल करनी आ।
सेठ करीम तू हैरान होने की कोई जरूरत नहीं, बस ऐना जान ले कि मिसेस दोस्त मेरी पुरानी दोस्त थी, जे थोड़ी जी बुढ़ी हो गई थी की होया, फिर भी ते सारी दोस्त है ना। जे तू मेरी मजबूरी खरीद के हथे तक पहुंच ही गए तो फिर अपना वक्त न जाया कर। फिक्र वाली कोई गल नहीं आपदा, रात बड़ी लम्मी है ते वक्त बहुत थोड़ा। आप तो मर चुकी है सेठ, तेरे नाल कुनावा दी सेठ ते रीटा बैठी है। देसी माल नू सजा सजू के उन्हू अलायती ना रख के फिरोख करना मिसेस दोस्ती पुरानी आदत है। फिक चाड़ा मेरा मुकद्दर ते खरीद लड़ा तेरा नसीब है, वाकफियत जता के लफ्जों के निश्ता न मार, तमाशबिन बन के अपना शौक पूरा कर। जे उस दिन मेरी गल मन जान दी ते आज इनी सस्ती न विक दी आपदा, मैं जानना वा के इस 10,000 रकम इच पूरे 5,000 रुपए मिसिस दोस्त अपनी दलाली दा कट लेगी। माल मंडी जा जावे ते फिर दलालों का सौदा जरूर करते थे, तू शैतान बनके हमदर्दी ना जता, अखा बंद करके गुनाह दी चक्की च पिस जानी हाँ, तू अखा खोल के मेरी लुटी हुई आबरू नू एक बारी फिर लुट लै। तू कितनी बदल गई है, तेरा रूप देख के तो मैं हैरान रह गया मां। रूप ते तोड़ी दीती ही सौगाते वकील साहब। पर ए नोट तू मैनु क्यों दे रही है? तुम्हें शायद याद नहीं वकील साहब, तुसी आप ही तो क्या सी कि तुसी सिर्फ करंसी की जबान समझते हो, ए नोट बैनर समझ के अपने खोल रख लवो, बाकी दी रकम अगली पेशी ते देंगी। अपने जिस्म दी रकम तू मेरे ते पहले ही खर्च कर चुकी है, हुन तेरा मेरा कोई हिसाब किताब बाकी नहीं। याद रखो वकील साहब, जिस दिन जिस्म दी किताब बंद करांगी उसे दिन हिसाब किताब तक खाता खोलांगी। पहले पैसे तय कर लो, फिर तुहाडी हर गल सुनांगी। मेरी जान जो मंगेंगी मिल जाएगा। चलो ड्राइवर। ठहर जाओ यार। आपदा ऐ बंदा कौन है तेरे नाल? आपदा कौन? आपदा मेरा नाते रीटा है। तू रीटा नहीं, मैं तेरे बगैर जिंदा नहीं रह सकता, तू आपदा है, मेरी आपदा। लगता है तेनू आपदा नाम की कुड़ी ने दीवाना बना दिता है। खुदा करे कि जो कुछ मेरी अखा ने वेख्या वो झूठ होवे, जे वो सच होया ते लाड़ा मर जाएगा, मर जाएगा, मर जाएगा। आला नहीं शुक्रिया, मैं जहर नहीं पियांगी। पी के जींदा वल सिख ले मेरी जान, इनकार ना कर। जिस्म फरोख्त करना मेरी मजबूरी है, मेरा शौक नहीं। साडे नाल रात गुजारन वाली हर लड़की ऐसा गनल अपना अंदर साड़ती है। चुप करके दो कुट पी ले, नहीं तो मैं जबरदस्ती करांगा। मैं कह देता ना मैं शराब नहीं पियांगी, इस गुनाहगार नू होर गुनाहगार ना करो,
मैं नहीं पियांगी। इनकार साड़ी सिद्ध रीटा, रकमा खर्च करके सानू ना नहीं हमेशा हां सुन दी आदत है। तकवा टोल दे पहने सावे रुक रुक के आ रहे ने, बस तू मैनु की पिलाता है, दस बोलना क्यों नहीं, दस जिंदगी च एहो जिहा आया नहीं मजा।
लड़का कौन है? जी जैन, मेरा क्लास फेलो है, ते बहुत बड़े घर का लड़का है, असि एक दूजे नु पसंद करने हैं। झूठ बोल रही है तू, इस तो पहला क्या लड़का साडे घर की बची कुची हुई पूजी लुट लवे, इन्हां पैरां ते वापस चली जा। पाजी ती इस सरमायादार प्यार तो ना लेके हवस तक कारोबार करते ने। तुसी गलत समझियो, मैं रुखसाना नाल सच्चा प्यार किता है। ऐदा कोई सबूत? मैं इनू अपने घर दी इज्जत मनाना चाहना वा। जे तू सच कह रहे है तो फिर अपने किसी वड्डे दे सामने तैनु इस गल दा इकरार करना पवेगा। मैनू मंजूर है, अगर तुसी चाहो तो मैं ताड़ी मुलाकात अपने पापा नाल करा सकना वा। रुखसाना तू घर चल, मैं अजय दे बाप नाल मिलके सच ते झूठ नूं वक्खो वक्ख जरूर करांगी। पापा ए वेखो, रुखसाना दी वड्डी भैण तुहानूं मिलन आई है। रुक जा जैन, समझ ले कि सेठ करीम वो आईना है जिदे एक बदकिरदार लड़की ने अपनी बदकिरदारी दी तस्वीर वेख के नस गई है। ए तुसी की कह रहे हो पापा? मैनू अफसोस है, बहुत अफसोस है मैनू कि तू एक बदकिरदार लड़की नू मेरी रिश्तेदार बनाना चाहना है। तुहानू गलत फहमी हुई है पापा, रुखसाना एक शरीफ घर दी लड़की है। तुसी यकीन करो, शराफत उन्होंने कार की चौकीदार है। मैं मानना वा कि शराफत उन्होंने कार की चौकीदार सी, पर बदकिरदारी हमेशा चोर रास्ते ते आंदी है, चोर रास्ते ते। मेरा पुत्र अपनी अखा तो मुहब्बत दे इन उतार के जरा वे, तेरे नाल आन वाली मास्टर अला बख्श की बेटी जरूर सी, पर दौलत हवस ने उन्हू आपदा तू रीटा बना दिता। तू नहीं जानता, तू बिल्कुल नहीं जानता, उन्हें मेरे नाल एक रात, मेरा मतलब है कि एक कारगर सेठ करीम की रिश्तेदार नहीं बन सकती। दैट्स ऑल। लगता है सेठ करीब दे पुत्र ने तेन सब कुछ दस दिता है, पर कुछ कहने तो पहला ऐसा जरूर जान ले कि मेरी मजबूरी ते बेबसी ने मैनू बदनामी की सूली उते टंगे है। इज्जत बचा ले दी ते बाकी कुछ नहीं सी बचना, मेरे पैर लग जाता, तेरी तालीम ना मुकम्मल रह जाती। अपने शौक नू मजबूरी का ना देके तू मैनू धोखा नहीं दे सकती। तू साडे गरीब घर की इज्जत नू हाथ ना लुटा के बदनामी दे कबरे पा दिते। तू मेरी तालीम ते वड्डे भरा दी रिहाई दा बहाना पाके साडे मुंह ते कालक मल दिती। तू मेरे मुस्तकबिल दा गला अपनी बदनामी दी तलवार ना वड के मैनू बेमौत मार दिते। मैनू दस दी जे तेरी जवानी इन्नी मुजोर हो गई सी ते तू किसे एक थां ते मुंह काला कर लेंदी, पर थां थां ते मेरे मरे प्यो ते गैरतमंद भरा दी इज्जत सरेआम नीलाम ना कर दी।
तैनू खलत न समझ मेरी ही पैड़े। अपनी गंदी जबान नाल मैनू पैण ना को। तू औरत नहीं, औरत जात दे मत्थे ते लगाया ओ गंदगी दा निशाने। किन्नू सत्ता समुंदरां दा पानी नहीं तो सकता। तू मेरी पकी दा पैर आपदा दी कातल है। बत करदा रे तू फाशा है। ते कोई फाशा मेरी पैण नहीं हो सकती, नहीं हो सकती। यकीन कर मेरा जिस्म ना पाके मरदा दे बड़ा है माशरे च। बस तू ही कर निकली सा पर एना साल बाद मैनू बेहाबरू कर दिता। इज्जत रही बेइज्जत होके चीर दा फल सीख लिया। अच लोग मैनू टैक्सी कह के आवाज मार दे। पर मेरा गुनाह है वे कि मैं मुस्कुरा के उन्होंने जेब वाल तक लिया। सुखसारा मैं बेगुनाह बेकसूरा। समाना मैनू पत्थर मारे मैं सह लवांगी। बच्चे तू एक फल भी मार दिता मैं मर जाऊंगी, मैं मर जाऊंगी। मैं गंदी नाली छिट मार के अपने ते छिटा नहीं पवाना चाहती। मैं तेरे नाल अपना हर रिश्ता खत्म कर चली हाँ। जे कदी राह च मिल जाए ते मुंह पासे करके लंघ जाए। आखे चथरू ते बबुल दे के छिकवा दे दे रे। पर तू मेरे सिर ते हाथ रख के मेरा दुख क्यों नहीं बुझदा। इस कबर चो एक बारी कर ते एक चाती अपनी तीन निवाड़ी वाल मार। मेरी अंगला होते उंगला दे निशान वेखेगा ते तेरा कलेजा फट जाएगा। अम्मा तेरा कलेजा फट जाएगा। रोज कतरा कतरा मर दी रही पर मेरी इमदाद नु कोई नहीं आया, कोई नहीं आया। आज तेरी छोटी थी ने मैनू आवारा ते फाशा के उन्हें आज मेरे मुंह ते चपेट मारी। अब्बा चपेट मारी ओ मैनू बदनामी दे दलदल छड़ के टुरी गई है, टुरी गई। रब दा वास्ता अब्बा एक बार कबर तो बाहर आके मेरा गला कुट दे। मैं उठ जिंदा लाशा मैनू ऐसे ही कब्रिस्तान च दब दे दब दे दब दे। मैं तेरे दुखां नू चंगी तरह जानना वापदा। अपने थारे अथरू मेरी छोली च पा दे। नहीं लाड़िया नहीं, मैं अपनी अखा दा ना पाक पाड़ी। तेरे पाकीज़ा ना बढ़ना लग दिया ते वेख सकती। फिक्र ना कर आप था, मैं तेरे आले दुआले अपनी शराफत दिया उच्चिया कंधा उसारांगा कि गुनाह दी तोफी तेरे तक नहीं पहुंच सकेगी। मेरे घर की छत तेरे सारे गुनाह कज लेगी। मैं तेनू अपनी बोटी बनावांगा। नहीं लाड़िया नहीं, मैं सच्ची मुची दे लाड़े नू झूठी मुठी की बोटी नहीं दे सकती, नहीं दे सकती। तेनू आख्या सी ना जिस दिन तू जेल तो रिहा होएगा लखी तेनू मौत दी सलामी देन जरूर आएगी। हुसन दी सलामी तो इनकार करना हुसन दी तोहीन है लखिए, ते मैं बेबी कदी नहीं कर सकता। मैनू औरत समझण वाले ना समझा। आज लखी बारूद नाल तेरे सीने ते अपनी मर्दानगी दे निशान जरूर लाएगी। ओए सुल्तान नु अपना वर कबूल करना लखिए,
और नहीं तो जग तक कली रह जाएंगी। मेरा वादा है सुल्तान, मेरे पिस्तौल दिया पांच गोलियां खा के जे तू अपने पैरों ते खलोता रह गया ते रब दी सौ लखी तेरी रन बन जाएगी। तगर चला गोली, जे मैं तेरिया गोलियां खा के तेरा हाथ ना चुमा ते मैनू मर्द के लिए कह रही। सुल्तान ठीक हो जाएगा ना डॉक्टर? घबराने वाली कोई गल नहीं, ऑपरेशन कामयाब हो चुके। शुक्र है या अल्लाह तेरा। Thank you.
नापाक हथा नाल अपने वीर नु छू नहीं सकती। इस तो पहला कि तेरा वीर अखां खोल के तेरा गुनागार चेहरा वेख लवे, इतो चली जा, चली जा, चली जा। आपदा तू कौन है भैणा? तेरी अख लग गई सी, मैं सोचा तेरे लिए फ्रूट ले आवां। ए कुड़ी कौन सी? वेखी तू है मैं नहीं, मेरी जिसने अख खुली तो मेरे अल कंध करके खलोती हुई सी, हवरे बेचारी कौन सी? समझ गई हूं, हुन मैं अपने सुल्तान नु कड़ी पाल ले भी कल्या नहीं छड़ा। लखीए हस्पताल तो छुट्टी मिल गई, सब तो पहले मैं तन अपनी भैन ना मिलावांगा। आपदा ने दिन रात मजदूरी करके मेरा मुकदमा लड़िया पर समझ नहीं आई, और रिहाई तो बाद मन मिलन क्यों नहीं आई। खैर कोई गल नहीं, आपदा ने लहो जा रुसांगा। ओ मैनू मना मना के थक जाएगी पर मैं नहीं मनांगा। आपदा, आपदा, ओ आपदा, सुल्तान ए ते उसे कुड़ी दी तस्वीर है जेड़ी हस्पताल आई सी। ए मेरी भैन आपदा दी तस्वीर है। आज मुझे पहली बार पता चला है कि गुर्बत हर बुराई की माँ है। आज वकील साहब ने मेरी इज्जत के बदले मेरे भाई की आजादी का सौदा किया है। आज मैं इकरार और इनकार के चक्कर में वकील साहब के हाथों लुट गई हूँ। मैंने सोच लिया है कि इज्जत के चांद को बेगैरती का ग्रहण तो लग ही गया है, इसलिए आज मैं उस जगह पहुंच गई हूँ जहाँ मिसेस दोस्त जैसी औरत अपने घर में दूसरी औरतों की इज्जत का सौदा करती है। उसने आज पहली बार मेरी दलाली की है और नीलामी की उस पट्टी में सेठ गरीब जैसा मुनाफिक मेरा पहला गाग बनकर मेरे सामने आया है। आज मेरी मजबूरी ने शर्मो हया के सारे घूंघट उतारकर अपने जिस्म की सौदागरी शुरू कर दी है, और मैंने हर गुनाह अपने भाई के लिए किया है। नहीं नहीं नहीं, आपका नहीं। एदिस की लिखे है सुल्तान? ऐदे विच्चो सच लिखिया लखिए, जे मैं अपने आप नू सुनावा ते पहले मैनू मरना पैंदा है, पर मैं मरन तो पहला आप दादी सरदा हर कातल था मार देगा, था मार देगा। अगों हरजा शेरबाज खान, पहले मैं अपनी गैरत दे कातल मार लांदे, फिर तू ते मैं अपनी दुश्मनी दा भी खाता खोल लांगे। मौत सामने वेख के दसन दी कोशिश मत कर सुल्तान, तू भी ते मेरी इज्जत दा कातिल है। समझ ले मेरी भैन लक्की ने रन बढ़ के तेरी जिंदगी दे कोले कागते मौत दा ठप्पा ला दिता है। लखी ने सारे रिश्ते तोड़ के एदा हाथ फड़ ले खान, आज सुल्तान नु अपना पड़वैया मन के एदे मोड़े नाल खलो जा। लखी आज सुल्तान दे मोड़े नाल तू नहीं आहोनी खलोती है, जिन्ने नु मक्तूल बना देना है। खान सज्जन तो पहले मरना हर वफादार औरत दी रीत है, ए भी जान ले सुल्तान मेरा प्यार है। आज वेले दे खंजर ने मेरे हाथ उत्ते कतला दी लकीर फेर दिती है शेरबाज खान। सुल्तान अज लाउ दे दरिया विच तैर के भी अपनी मंजिल तक पहुंचेगा।
और तू एक बदमाश की पैनों पर गुलाब चप्रेस समाधान सौदा की तरह ऐसे मेरी बदमाशी दिया चलो सदाए मौत सुना दिए लखिए एक किताई देख ले सजना असा तेरे तो मर के भी खा देता है लखिए मैं तेरी डैडी पढ़ ली है तू हर गुना समझ के कीता है सुआप समझ के कीता है वीरा मेरा वस चले ते मैं तेरी जद्दा हर कातल फना फिला कर दिया पर की करा मेरे ते साई साथ चल तेरा आजाद हो चुके छोटे छोटे नुक्त्या ते बहस करण फालिया तू समझता क्यों नहीं आज तेरे सामने ओ आपदा खलोती है जिन्हों तू रीटा पड़ा के चीर ते मजबूर कर दिता सी तू मेरी मासूमियत दा कातिल है तू मेरे प्राण दी इज्जत दा मुजरिम है मैं माफ कर दे तेनू माफ मैं नहीं कर सकती तेनू माफ मेरा प्राय करेगा मैं उधर कोलो भी माफी मंगने तैयार हाँ मेरे प्राय कोलो माफी पकड़ ली तेनू उत्ते जाना पवेगा मैं उत्ते जान ले भी तैयार हाँ तुसी उड़ जाओ आ मेरी जान
आज मैं ना ना करूंगा। पूर्ता हाथ छड़ दे सेठ, आज तो बात कोई आपदा रीटा नहीं बनेगी। अदावा दे तीर चलान वाली साड़ी माशूका दे हाथी, ये हथियार चंगा नहीं लगता। जेती खातिर बदनामी दी कालच में अपने बूते पली सी, आज जो मर गया सेठ, वो मर गया। आप ता आज अपनी इज्जत हर कातिल मकतूम बना देगी। अथे ही रुक जाए, मेरी गोली ने तुहानू नसण नहीं देना। नहीं, मैंने गोली ना मारी, मैंने गोली ना मारी। मिसेस दोस्त, सारे दे दोस्त। तेरे ना पाप करे। तू लड़े दे बोटी रू हर रात बेच है, इसलिए तू आपता दे नहीं। मैं तू गोली नहीं चलाएगा, मैं तेरे गुजरी बढ़ते नहीं देख सकती। असि सुख तेरे अल के लिए देख सके, पर मैं तेरे दुखा दे साथी जरूर बनेगा, जरूर बनेगा। अल्लाह बख्श दे हस्ते वस्ते करनू अपनी हवस की लालच बर्बाद करन वाला सेठ करीम है मेरा मुजरिम नहीं। एनू एनू मैं कतल करांगी। नहीं आपदा नहीं, उस घर का पैरा भी तो मैं ही दिता है, लिहाजा तेरी जन्नत उजाड़न वाले का कतल मैं आर्डर। योर ऑनर, जब मुलजमा आपदा की आवारा जवानी ने गुनाह के रास्तों का इंतखाब कर लिया, तो इसने अपने दृनाशक सलीम उर्फ लाड़ा का हाथ थाम कर बदी के सफर का आगाज कर दिया। और फिर योर ऑनर, कल की आपदा आज की कॉल गर्ल रीटा बन गई। श्योर ऑनर, जिस्म फरोशी के कारोबार में हर फहाशा को एक दलाल की जरूरत पड़ती है, इसीलिए मुलजमा आपदा उर्फ रीटा ने मुलजम सलीम उर्फ लाड़ा को अपना दलाल मुकर्रर कर लिया। नहीं वकील साहब, नहीं! मेरे हथा दे खुश्क छाले, मेरी मजदूरी दे गवाह ने, जज साहब वकील साहब ने एक मजदूर नु दलाल कह के मेहनत करने वाले ने मुंह ते अपने कटिया पल्ला थप्पड़ मारे। रब्ता वास्ते जे जज साहब
कानून दिया पुरानिया किताबा च कोई ऐसी दफा कटो जेड़ा झूठ सच्चा लतारा करे या फिर झूठ बोलने वाले नू फांसी दे तख्ते तक ला जाए फांसी दे तख्ते तक ला जाए। ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर, अदालत में बिना इजाजत बोलना जुर्म है। अगर अदालत सच बोलना जुर्म जज साहब तो फिर आओ आज तो बाद अदालत कचहरी बंद करके योमे हिसाब का इंतजार करिए योमे हिसाब का इंतजार करिए। मुल्जम सलीम, अदालत तुम्हें ताहुक्म सानी खामोश रहने का हुक्म सुनाती है। जर्ब लगती है तो हर जख्म सदा देता है। एक मामूली कोचवान कानून के इरादे नहीं बदल सकता। मैं चंद और हकायक अदालत आलिया की खिदमत में पेश करना चाहता हूं। FIR की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्जमा आबदा उर्फ रीटा ने इस शहर के एक मोजज वकील को उसके अपने ही ऑफिस में घुसकर दिन दहाड़े कत्ल कर दिया। ये दोनों वो खतरनाक कातिल हैं योर ऑनर, जिन्होंने शहर के एक मशहूर खुदा तर्स सोशल वर्कर और दारुल उमान चलाने वाली मिसेज दोस्त को महज चंद रुपयों की खातिर कत्ल कर देने के बाद इस शहर के एक मशहूर रईस सेठ करीम को भी कत्ल कर देना चाहते थे। अगर कानून के मुहाफिज हरकत में ना आते तो सेठ करीम भी मकतूल बन जाता। मैं इस वकूए के यानी शाहिद सेठ करीम को बतौर गवाह अदालत में पेश करने की इजाजत चाहता हूं। इजाजत है। सेठ साहब, 31 जुलाई सन 1992 2 बजे दोपहर मिसिस दोस्त का कत्ल हुआ। आप उस वक्त मौके पर मौजूद थे, इसलिए कातिलों के नाम और उनकी शनाख्त अदालत को बताकर आपको जिम्मेदार शहरी होने का फर्ज निभाना है। इजाजत देती है। मैनु किसी भी वकील सफाई की जरूरत नहीं जज साहब, हो इसलिए कि मैनु आपदा तो रीटा प्राण वाला भी एक वकील सी। मास्टर अल्लाह बख्श दे कर तो लेके इस कटहरे तक पहुंचने की कहानी बड़ी लंबी है जज साहब। थोड़े कुछ देर पहले वकील इस्तगासा ने अपनी काली सोच ते कालिया दलीलों का परी अदालत च मुजाहरा किया है। जनाबे आला, जिथे दौलत की खातिर लोग अपना ईमान बेच देंगे ने उथे जिस्म फरोशी करना कोई जुर्म नहीं। जदों किसी शरीफ घर की बेटी अपने सिर तो शराफत की चादर ला के मजबूरी का सिंगार करती है उस वेले तुहाडा बुढ़ा कानून उसके सिर ते शफ़क़त दा हाथ क्यों नहीं रखता। इंसाफ करो जज साहब, कानून बनाने वाले भी मर्द ने, समाज के ठेकेदार भी मर्द ने, आप तनु रीटा बनाने वाले भी मर्द ने, ते फिर इन्हां दे जुर्मां दी सजा सिर्फ औरत नूं क्यों दी जांदी है। मर्दां दे राज च अज एक मजलूम औरत परी अदालत च ऐलान कर दी है। जे मर्दां दी इस अदालत ने मैनू बरी कर दिता ते मैं इस शहर का हर रोज वड्डा तमाश बीन मार देंगी, जिन्हों साढ़े मुआशरे के लोग सेठ साहब मीर साहब ते साहब साहब कह के सलामां करते ने। मैं चाहनी हाँ जज साहब कि अज के दौर गुरबत तो वड्डा कोई जुर्म नहीं, इसलिए मैं इकरार करनी हाँ कि मैं काफला वा उस वकील दी जिन्हें मेरे भरा फांसी तो बचाने लई मैनू पहली बार अपनी हवस की सूली उत्ते टंगिया। मैं कातला वा उस मैडम दी जिहड़ी बार तारू लमान का बोर्ड ला के अंदर कोठी खाना चलांदी है। जज साहब, अगर जवान लड़कियां दे जिस्म बेच के कमीशन खाण वालियां मिसेस दोस्त वर्गियां औरतां नूं ना रोकिया गया ते फिर याद रखना कि इस मजहब दौर च भी जवान लड़कियां विकदियां रहनगियां, इज्जतां दे सौदे होंदे रहनगे ते सरमायादारां दियां आशियां परवान चढ़दियां रहनगियां। जज साहब, सेठ करीब दे चबचे दे लाड़े नूं दलाल कह के
एक शरीफ से सच्चे इंसान की तोहीन की दिए। मैंने पहला दियो जज साहब, पर मेरे तो पहला इस माशे दे हर उस बदकार ली चौक चौक इच सुलियां गाड़ दियो, जेड़े औरत दी हुरमत नाल अपने शौक दिया खेड़ा खेड़ दे। इस मुल्क दे हर जवान दे अगे हाथ जोड़ के फरियाद कर दिया कि वो कतल करण तो पहला अपने घर बैठिया तिया पैणा वाल जरूर वेख लैण। जे तुसी फिर भी कतल किया ते इस बादशाह दी हरादा नूं हालात सीटा बना देणगे, सीटा बना देणगे, सीटा बना। मुकदमे की कार्रवाई और मुलजिमा आबिदा और मुलजिम सलीम उर्फ लाड़ा का इकबाली बयान सुनने के बाद अदालत ताजीरात पाकिस्तान दफा 302 के तहत इन्हें सजाए मौत का हुक्म सुनाती है। रुखसाना, मैं खुदा तो बाद रुखसाना ने तेरे सपोर्ट कर दिया। खुदा हाफिज। पर अगले जहां मैं तेन सच्ची मुची दी वोटी पढ़ के अब्दा, अब्दा!